हेलो गाइस, अभी जो मैं वीडियो लेके आया हूँ वो थोड़ी सी कॉमेडी है। बेसिकली ये कि पाकिस्तानी जो क्रिकेटर्स हैं ना, उनकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसके ऊपर ये वीडियो थोड़ी बनाई गई है ना, उनके साथ क्या कॉमेडी वाकयात हुए अपनी इंग्लिश के कारण। तो ज़रा टाइटल पे नोट कीजिएगा, पाकिस्तानी फनीएस्ट पाकिस्तानी क्रिकेटर इंटरव्यू, रोस्ट है ताने। ये ताने का लिंक है, मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उनको लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा। चलें पहले इसको देखते हैं, उसके बाद मज़े लेते हैं। To enjoy yourself yesterday? Yeah, I'm very happy because first time I'm standing like that time in a wicket. So I'm very well enjoyed the batting when they bouncer for me. I'm just okay, come on, one more. Then I'm little bit set up. क्या हुआ? सारे इंग्लिश के ये गान फट गया। तो भाई आज हम लोग बात करने वाले हैं दुनिया की ऐसी लीजेंडरी टीम के बारे में जिनको ट्रॉफी के नाम पे बिस्किट और इंग्लिश के नाम पे बॉयज आर लुकिंग गुड। जी हाँ, दुनिया की सबसे एंटरटेनिंग टीम पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के बारे में। जब भी बात होती है किसी टीम की तो सबसे पहला नाम आता है कैप्टन का, और पाकिस्तान में कैप्टन सिलेक्शन का बहुत ही अलग क्राइटेरिया है। यहाँ पे जो ABCD पूरी लास्ट तक सही लिख देता है उसको कैप्टन घोषित कर दिया जाता है। बाकी कोई डिफिकल्ट सिचुएशन में बचना हो तो इंशाअल्लाह बॉयज प्लेड वेल हो जाएगी। Explain the difference. Sorry? Can you explain the difference? I mean, on Sunday you weren't very good. Today you're excellent. I think today was the difference was our bowling and fielding. But what did you do to make them better? The fielding in particular. What did you concentrate on to make it better? I think actually we do not fielding. You know, we had a rain other day, so actually we do nothing. just. और जब लोग इन पे हंस रहे हैं तो इन चमन चुके जी को लग रहा है कि लोग इनके जोक पे हंस रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि इसमें आपकी परफॉर्मेंस भी थी और अल्लाह का करम भी था? ये परसेंटेज कितनी थी? 50-50, 40-60? सर देखें, मैं समझा नहीं सर आपका सवाल परसेंटेज के हवाले से। मतलब तुम्हारे लिए कोई अल्लाह का बंदा आया था, इन सब अंग्रेजों में कोई एक हिंदी पूछने वाला आया और तुम वहां पे भी हिंदी है यार, तुमसे ना हिंदी हो पा रही ना इंग्लिश हो पा रही। पर हाँ, तुम एक काम बड़ा सही कर लेते सरफराज भाई। So it's a great feeling here. क्या भाई मतलब इनका बच्चा भी बोल गया पापा तुमसे ना हो पा रहा, आप स्टम्प्स के पीछे नाच लो, बाद में कर लेता हूँ। और भाई अभी तक आप लोगों ने जो इंग्लिश सुनी थी वो तो पूरे वीडियो की बेस्ट इंग्लिश थी। अभी आगे देखो तो कैसे इंग्लिश की माँ बहन कर डाली है। Thanks for joining us. 7 for 55, career best figures on day one against England, the #1 test side in the world. You must be thrilled. I'm very happy for today. My best bowling here. I just try to make a line of length. That wicket through is coming. I'm bowled few, but I'm not very relaxed for deliver that ball, but it's coming maybe next year. अरे कहना क्या चाहते हो? What about the England batsman? Did you think that any of the England batsmen was able to pick the difference between the off spinner and the doosra? Main thing is the balls going through line of length. Main thinking is the line. भाई साहब पूछ क्या रहे हैं, बोले के जा रहा है ये बंदा। भाई सिंपल सा सवाल पूछा, ये कौन सा बैट्समैन था जिसने आपकी ऑफ स्पिन और दूसरा सही से पिक कर ली, और ये जनाब अपनी धुन में बोले जा रहे हैं मेन थिंग इज लाइन ऑफ लेंथ, मेन थिंग इज बॉल गोइंग थ्रू लाइन ऑफ लेंथ। अरे भोसड़ी वाले, इसका मतलब क्या होता है? Main thing is the balls going through line of length. उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा. You seem to have a little bit more success when you bowled round the wicket. Why was that? Because if I bowled, my captain and coach, they lots of help for me, and they said give confidence for me. And if you want to bowl dusra, your turning point. If you got bounce and turn, you coming round. Try for few overs. I just try for few overs. I'm good confidence, and then turn, and then turn. अच्छा भाई, ये इंग्लिश जानने के लिए हमको ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स के। Well, Umar, at once Australia was cruising towards victory when Finch and Maxwell were batting. Do you think in which moment or in which particular over the momentum shifted towards Pakistan? क्या बोलूं? यहाँ पे इंटरव्यूअर को बताया जाता होगा कि तुम सवाल चाहे इनसे कितने भी पूछ लो, एक भी आंसर अपने कान में मत जाने देना, वरना इंग्लिश तुम्हारा भी साथ छोड़ के चली जाएगी। Your pads on at the end there?
Yeah, night watchman. How are you hitting him with the bat? We saw you get runs at Edgbaston as well. Yeah, 50 against England, best bowling against England, best batting against England. नहीं नहीं भाई, तो पहले डिसाइड कर ले, हम लोग हैं यहीं पे, बहुत टाइम है हमारे पास, तू पहले डिसाइड कर ले, तो पिच पे जो करके आया था वो बैटिंग थी या बॉलिंग? Best bowling against England, best batting against England. Yeah, we try hard, catching every day in the morning. Coach is very working hard. And would you believe it? He should have really called aggressively. Ajmal there bailing out of the attempt. Should try hard next time. I think we'll not drop more catches. But you ended up catching them yourselves in the end, didn't you? Yeah. I tried them last catch. I go, okay, I'm good. Thank you. कितनी खुशी हो रही है लौटने को, क्योंकि इंटरव्यू खत्म होने आ गया है यार। आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं, और इसका सेकंड और थर्ड पार्ट अभी आना बचा है। तो अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा तो प्लीज चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सेकंड पार्ट बहुत ही ज्यादा फनी है। मैं खुद बहुत हंसा था जब वीडियो बना रहा था। अगर आप लोगों को वाइन वीडियोस देखना पसंद है तो मेरा एक और चैनल है बीइंग इनसेन नाम से, वहां पे मैं रेगुलरली वाइन वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप चाहे तो उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड यार, जबरदस्त जबरदस्त, बहुत प्यारी। इनको लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। खैर वो बड़ा मुश्किल हो जाता है यार। बड़ा अच्छा इसने जुमला बोला था कि कैप्टन उसको बनाए थे, इसको एबीसीडी पूरी आती है, तो चलो भाई, क्योंकि अगर जीत गए तो क्या होगा, हार गए तो भी इंग्लिश बोलनी पड़ जाती है, तो उसके लिए इंग्लिश जरूरी है, ना कि ये जरूरी है कि परफॉर्मेंस कैसी हो। आखिर में जो उसने बताया कि इतनी मेहनत की हमने, तो वो कैच जो पकड़ा था वो बेसिकली उस चक्कर में था कि दूसरा वाला पकड़ेगा, उसका शेडो दिख गया था, तो वो उसके एहतराम में रुक गया। उसने कहा चलो ये पकड़े तो मैं इसको नहीं करता। अच्छा, वो उसकी तरफ देख रहा था कि हाँ भाई ये पकड़ा, मैं यूं देख रहा हूँ उसको। तो बहुत बुरा हाल है यार। खैर बहुत जबरदस्त वीडियो थी, बहुत अच्छा रोस्ट लगा। इन्होंने बड़ी मुश्किल से होती है वीडियो, क्योंकि अलग अलग चीजें जमा करके फिर लेके आना, हर इंटरव्यू को देखना, या दूसरी वीडियो से भी निकाल के अगर इंटरव्यू को लिया जाता है तो उसमें भी बहुत टाइम लग जाता है। तो बहुत मेहनत की है इन्होंने। मैं तो इनको लाइक एंड सब्सक्राइब कर रहा हूँ। मेरे चैनल को भी लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए इन्हीं के तवस्सुल से। नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर।